जनरल राजन रविंद्रन एक दक्ष और योग्य अधिकारी हैं। परेड कमांडर राजन रविंद्रन। He commanded a Rush Rifles battalion in intense counter-insurgency, counter-terrorism environment in Jammu and Kashmir, and has also had the distinction of commanding a Surgical Brigade in the same area. A graduate of the Defence Services Staff College and the prestigious High Command Corps, he has vast operational experience in varied terrain, including Siachen Glacier and the Northeast. परेड कमांडर के ठीक पीछे अपने वाहन में आज की परेड के उप कमांडर हैं मेजर जनरल राजेश सहाय। वर्ष 1980 में कमीशन प्राप्त किया और उत्कृष्ट सेवा काल है आपका। परेड उप कमांडर मेजर जनरल राजेश सहाय। और सलामी मंच तक पहुंचते हुए परमवीर चक्र और अशोक चक्र विजेता राष्ट्रप्रेम की पराकाष्ठा की थी। और अब स्वागत कीजिए असाधारण वीरता का परिचय देने वाले इन परमवीर चक्र और अशोक चक्र विजेताओं का। परमवीर चक्र विजेता सूबेदार योगेंद्र सिंह यादव। परमवीर चक्र विजेता सूबेदार मेजर एवं ऑनरी कैप्टन बाना सिंह। सूबेदार योगेंद्र सिंह यादव। नायब सूबेदार संजय कुमार। अशोक चक्र विजेता नायब सूबेदार संजय कुमार। मेजर जनरल सारस ए पी हवाले। सूबेदार मेजर ऑनरी कैप्टन सुंदर सिंह। मेजर डी राम कुमार। सूबेदार मेजर एवं ऑनररी कैप्टन बाना सिंह सेवानिवृत्त। और अशोक चक्र विजेता मेजर जनरल साइरस ए पिठावाला सेवानिवृत्त। लेफ्टिनेंट कर्नल जसराम सिंह सेवानिवृत्त। सूबेदार मेजर सुंदर सिंह। मेजर डी श्रीराम कुमार ऑनररी नायब सूबेदार शेरिंग मुतुप। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के श्री हुकुम सिंह, श्री गोविंद सिंह और गुना जिले के श्री भूरे लाल। And now following the gallantry award winners for the very first time a French military contingent at our Republic Day celebrations being led by the French military band. The band belongs to the music of infantry of the French army consisting of 48 musicians being led by Major Jean-Claude Leberrier and playing the tune Sambre Muse followed by Saint-Cyr. Moment for the French president. भीष्म की है दस्ते की कमान कैप्टन भूषण कुमार के हाथ में। आदर्श वाक्य करके रहेंगे। राजपथ पर आगे बढ़ रहा अगला दस्ता आईसीबी बीएमपी 2 सारथ का है। नेतृत्व 20 मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री के कैप्टन पीसी थिमैया के हाथ में। रेजिमेंट का आदर्श वाक्य वीरता और विश्वास। राजपथ पर करतल ध्वनि के बीच 1889 मिसाइल रेजिमेंट के मोबाइल स्वतंत्र लॉन्चर ब्रह्मोस मिसाइल प्रणाली की गर्जना सुनाई दे रही है। इसका नेतृत्व कैप्टन अक्षय के शिवाजी शेलर कर रहे हैं।
रेजिमेंट का आदर्श वाक्य है, सर्वत्र इज्जत ओ इकबाल। अपार जन समूह की करतल ध्वनि के बीच राजपथ पर भारत की सैन्य शक्ति का प्रदर्शन। अगला दस्ता 27 वायु रक्षा रेजिमेंट के आकाश हथियार प्रणाली का नेतृत्व मेजर नेहा सिंह करते हुए। दस्ते का युद्ध घोष, आकाशे शत्रुं जाहि। The Smirch launcher vehicles of 1812 Rocket Regiment, led by Captain Arpit Jaiswal. The regiment got converted from a light regiment to a rocket regiment Smirch in 2009. And now if we look towards the skies, the Dhruv formation flying over Rajpath, led by Colonel Dhananjay M. Bhosle, Commanding Officer 205 Army Aviation Squadron, flanked by Lieutenant Colonel Arijit Mitra and Major Vijay Goyat in the Dhruv helicopters, and we have Lieutenant Colonel Kamaljeet Singh in the Rudra. Celebration and cheer across Rajpath. Captain Archana Singh, in command of the Integrated Communication Electronic Warfare System, ICEWS. The system is compact and extremely agile. The system has demonstrated tremendous capabilities as a force multiplier to the fighting forces by providing high precision intelligence and insight into the adversary's battle intentions. From the Indian Air Force, today led by Flight Lieutenant Ashish Mann. The Air Force marching contingent in a smart salute there by Flight Lieutenant Ashish Mann, Flight Lieutenant Shashikala Seshadri Maitri, Flight Lieutenant Dennis John, and Flight Lieutenant Shilpa Bhatla. Air Force Band, leading it Junior Warrant Officer Ashok Kumar, the melody Galaxy Riders. राष्ट्र की सेवा में सदैव तत्पर।
And this is the Indian Air Force tableau showcasing humanitarian assistance and disaster relief operations by the Indian Air Force in service of the nation and beyond. अब राजपथ पर डीआरडीओ की झांकी, इसमें शॉर्ट रेंज वायु और समुद्री निगरानी रडार को दर्शाया गया है। समुद्र की सीमाएं पूरी तरह सुरक्षित, ये भरोसा देते हैं। नए कोण, नए आयाम, नए दृश्य इस भव्य गणतंत्र दिवस परेड के अवसर पर। परमास्त्र जहां दुश्मनों की छुपी पनडुब्बियों को ढूंढकर भस्म कर देता है, ये एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रॉर्पीडो है। तुम्हारी उन्नत ट्रॉर्पीडो रक्षा प्रणाली है जो किसी भी ट्रॉर्पीडो हमले के विरुद्ध नौसेना के जहाजों को सुरक्षित रखता है। मारी इतना माहिर है, ये दुश्मन के ट्रॉर्पीडो को भ्रमित कर देता है। इनका विकास डीआरडीओ ने किया। एनसीसी छात्राओं का बैंड बिरला बालिका विद्यापीठ भिलाई के बैंड की अगुवाई कर रहे हैं। अंडर ऑफिसर महिमा तैयार, साथ दे रही हैं संतोष बिश्नोई और प्रियंका सेठी, और धुन बजा रहे हैं सारे जहां से अच्छा। मीजो बीएन एनसीसी की सीनियर अंडर ऑफिसर के वनलाल रेमुरु अति के नेतृत्व में एनसीसी की सीनियर डिवीजन की लड़कियों का मार्चिंग दस्ता। पाइप एंड ड्रम्स बैंड नेतृत्व संभाला है मद्रास रेजिमेंटल सेंटर के सुविधा मेजर ईवी विजयन। White on a grey tarmac here at Rajpath. This is the contingent from the National Service Scheme. Contingent Commander Sheikh Asif Rafiq of Dr. Baba Sahib Ambedkar University, Pune. The NSS movement in India is considered to be a silent revolution in constructive community work.